इस फैमिली को समझ ही नहीं आ रहा था कि उनके कुत्ते का वजन इतनी तेजी से क्यों घटता जा रहा है। उसकी हर पसली, हर हड्डी साफ नजर आने लगी थी, चाहे उसे कितना भी खाना दिया जाता। फिर हालात और बिगड़ गए। कुत्ते ने खाना पीना लगभग छोड़ दिया और उन्हें बार बार इमरजेंसी में ले जाना पड़ता। कोई उम्मीद नजर नहीं आ रही थी और फैमिली को डर था कि शायद अब आखिरी वक्त करीब है। मायूसी में उन्होंने उसकी कहानी सोशल मीडिया पर शेयर कर दी। तभी एक दिन एक वेट ने उनसे बात की और एक चौंकाने वाली वजह बताई कि शायद ये कुत्ता उन खास जानवरों में से है जिन्हें एनिमल प्रोटीन से एलर्जी होती है। वेट ने वेजिटेरियन डाइट आजमाने की सलाह दी और फिर जो हुआ वो यकीन से बाहर था। कुत्ते ने तुरंत खाना शुरू कर दिया। सिम्टम्स धीरे धीरे खत्म होने लगे, आंखों में चमक लौट आई और आज उनका प्यारा कुत्ता पूरी तरह ठीक है और अपनी जिंदगी